अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम सुफियान है और हमारे चैनल पे सुफियान टेक एंड फन में आगोश आमदीद। आज ये बाइक है हमारे पास YBR 125 2018। ये यामा ने 2018 में इसका न्यू फेस लिफ्ट कह लें, क्योंकि इसमें वो उस तरह की चेंजिंग नहीं की जो पूरी जनरेशन को चेंज कर देती हैं। इसको एक किस्म का पुराने का फेस लिफ्ट कह सकते हैं। तो इसमें बस ये स्कूप्स चेंज किए हैं, ये ब्लैक है इसलिए आपको पता नहीं चलेंगे, और एग्जॉस्ट में चेंज है, और इसमें कार्बोरेटर चेंज है, इसका जेट बड़ा लगा हुआ है। तो आए इसकी स्पेसिफिकेशन जानते हैं। तो दोस्तों इसकी टेक्निकल स्पेक्स आपको बताता हूँ। तो ये स्पोर्ट्स सेगमेंट में आता है। इसकी हॉर्स पावर है 10.6। इसका जो टॉर्क है वो 9.60 न्यूटन मीटर टॉर्क है। इसका जो बोर है उसका साइज है 54 mm, स्ट्रोक का साइज 54 mm है। इसके ट्विन वॉल्स पर सिलेंडर इसका इंजन है, 2 वॉल्स एक सिलेंडर में बेसिकली है ये एक सिलेंडर, और 5 स्पीड है, एयर कूल्ड है। तकरीबन ये जान लगा के 120-125 तक स्पीड मार ही लेता है। माइलेज तक आती है। तो पुराना मॉडल था प्री फेसलिफ्ट, तो उसका जेट छोटा था, तो उसकी जो स्पीड माइलेज थी वो ज़्यादा थी, वो 45 तक दे देता था, जबकि ये बाइक 40 तक दे देता है। इसकी आवाज़ थोड़ी ऊंची है। तो जो इसके ओनर हैं उन्होंने ये लाइट्स ऐड की हुई हैं इधर सारी, ब्लू और वाइट एज अ DRL। तो इसकी की मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये की है इसकी, ये रेड जो की है ये इसके ओनर ने बाय की थी लादा। तो इसकी ब्लैक की है, ये जो ओरिजिनल है। इसका जो पिकअप है, मतलब इसकी एक्सेलरेशन, इसकी पिक वो CG से कम है, मगर एरोडायनेमिक्स की वजह से ये जब 60 के ऊपर जाता है ना, तो CG के ज़्यादा स्पीड पकड़ने शुरू कर देता है। CG जो है ना, उसके एरोडायनेमिक्स बिल्कुल ना होने के बराबर है, उसके गुब्बारा बन जाता है जब आप ऐसे चला रहे होते हैं। तो उसकी वजह से उसकी जो 60 के ऊपर स्पीड है ना वो कम होना शुरू हो जाती है, CG भी 110 तक चला जाता है। तो साउंड टेस्ट इसका करते हैं। तो साउंड काफ़ी ऊंची है। राजा जी बोल हमी आवाज इसनी तो बाबा जी किन्ना बताइए कि नहीं आवे। इसके फ्रंट पर आपको मिलती है सिंगल पिस्टन सिंगल कैलिपर डिस्क ब्रेक विद अलॉय रिम्स, नंबर प्लेट लगाने की जगह, टेलीस्कोपिक फोक्स, स्कूप्स जो आपकी जो फ्यूल टैंक है सब चाहते हैं, यामा का लोगो, जो फ्रंट में राइट ग्रिप है उस पर सेल्फ स्टार्ट, ये लाइट ऑफ ऑन ऑफ के, और लाइट हाई लो इंडिकेटर। इसके इंडिकेटर ऑटोमेटिक हैं, जब एक बार आप इनको कर देते हैं तो एक बार आपको प्रेस करना पड़ता है इनको ऑफ करने के लिए, और ये ऑन है। इसका फ्यूल टैंक में आपको 13 लीटर की कैपेसिटी मिलती है, जो काफ़ी अच्छी है। ये बाइक सेल्फ स्टार्ट के साथ किक स्टार्ट में भी आता है। इसके ये फुट पैड्स, बैक पर इसकी एडजस्टेबल शॉक्स हैं जिसको आपको एडजस्ट करना पड़ता है, एक की मिलती है उससे। इसकी बैक पे जो टेल है ये वैगो की लगी हुई है, जो इसे काफ़ी अच्छा लुक प्रोवाइड करती है। इसके साथ ये इसके इंडिकेटर्स चेंज हैं, ये इसके अंदर एक लाइट एक्स्ट्रा लगी हुई है। चेन कवर इसका जो बैक का ये प्लास्टिक का है और क्वालिटी अच्छी का है। ये यामा YBR 125 के ग्राफिक्स हैं इसमें। इंडिकेटर इसके इतने अच्छे भी नहीं है, इतने ख़राब भी नहीं है। इसको जो ऑनर है उन्होंने विंडशील्ड की जगह इस पर टेपिंग की हुई है, और यहाँ यामा का लोगो प्रिंट किया हुआ है। इसको जो मीटर है पहले वो 140 का आता था, अब जो है ना वो 120 का आता है, क्योंकि बाइक 120-125 से ऊपर नहीं जाता। 12,000 RPM है, और मुझे नहीं लगता ये अचीव कर सकता है। फ्यूल गेज भी मिलता है आपको यहाँ। आपको न्यूट्रल लाइट, ये लाइट्स मिलती हैं दोनों, एक ही है उनमें से। तो हाई लो, एक मिनट, ये मिलती हैं लाइट्स। इसकी जो फ्रंट लाइट है वो आप देख सकते हैं, एक मिनट मुझे ऑन करने में, देख सकते हैं ये लो में है और ये हाई में। काफ़ी अच्छी है, हैलोजन लैंप है और पार्किंग लाइट है, जिसके उन्होंने साइड पर ये डे टाइम रनिंग लाइट्स खुद से इंस्टॉल किए हैं। जो इन्होंने जो मीटर लाइट है उस पर लगाई हुई है, ब्लू है इधर।
ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are.